हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन लाइफ। मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। देश में होली का त्यौहार हो और बॉलीवुड के गाने ना बजे ऐसा तो हो ही नहीं सकता। बॉलीवुड में कई ऐसे गाने हैं जो होली के लिए प्रचलित हैं, या यूं कहें कि बॉलीवुड में अक्सर फिल्मों में दिखाया जाता है कि होली कितनी ज़्यादा धूमधाम से मनाई जाए। कभी आपने देखा है कि दिवाली, दशहरा या फिर कोई दूसरे त्यौहार इतने धूमधाम से मनाए जाते हों जितने कि होली का जिक्र किया गया है। कई सारी फिल्मों में आज भी होली ही मनाई जाती है। अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो आज जा करके ध्यान दीजिएगा कि क्या दीपावली को इतने ज़्यादा खास तरीके से दिखाया गया है जितना कि होली को। बिल्कुल नहीं। बॉलीवुड के लिए भी होली काफ़ी खास रही है। कई सारे सितारों की किस्मत होली से चमकी तो कई सारे सितारों के गाने होली पर आज भी बजाए हैं, वो जाते हैं। तो चलिए कुछ ऐसे गानों का जिक्र कर लेते हैं आज के इस रिपोर्ट में जो होली के दिन को बेहद खास बना देते हैं। देखिए रिपोर्ट। देश में होली का त्यौहार हो और बॉलीवुड की होली स्पेशल गाने ना चले ऐसा तो हो ही नहीं सकता। चलिए आज के लिस्ट में आपको बताते हैं बॉलीवुड के उन पुराने से लेकर नए होली के गानों को जो हमेशा बॉलीवुड की फिल्मों में बजते आए हैं। हमेशा होली पर उन गानों को सुना जाता है। होली के त्यौहार पर होली खेले रघुवीरा अवध में गाना ना बजे ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ये गाना साल 2003 में रिलीज हुई फिल्म बागबान का है। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन और हेमा मालिनी नजर आए थे। इस फिल्म का ये गाना सुपरहिट हुआ था। यूट्यूब पर इस गाने को 27 करोड़ से ज्यादा बार देखा गया है। वहीं बात करें अगले लिस्ट की तो रणबीर कपूर और दीपिका पादुकोण की फिल्म ये जवानी है दीवानी का गाना बलम पिचकारी भी काफी ज्यादा शानदार है। इस फिल्म में होली ने जान डाल दी है और खासकर होली के गाने बलम पिचकारी ने। होली के दिन लोग अक्सर इस गाने पर डांस करते हुए नजर आते हैं। ये फिल्म साल 2013 में रिलीज हुई थी। वहीं साल 2000 में शाहरुख खान और अमिताभ बच्चन की फिल्म मोहब्बतें बड़े पर्दे पर रिलीज हुई। इस फिल्म की कहानी तो कई सारी लव स्टोरी पर बेस्ड थी, लेकिन इस फिल्म का होली सीन काफ़ी पसंद किया गया था। इस फिल्म में शाहरुख खान अपने स्टूडेंट के लिए होली की परमिशन लेने अमिताभ बच्चन के पास जाते हैं और उन्होंने भी रंग लगा दिया है, जिसके बाद उनकी म्यूजिक क्लास वाले स्टूडेंट्स को होली खेलने की परमिशन मिल जाती है। होली हो और अमिताभ बच्चन की शोले फिल्म का गाना ना बजे ऐसा भी नहीं हो सकता। साल 1975 में आई फिल्म शोले बड़े पर्दे पर सुपरहिट गई थी। इस फिल्म को आज भी लोग देखना पसंद करते हैं। फिल्म का होली सीक्वेंस तो बेहद शानदार है। इस फिल्म का गाना होली के दिन दिल खिल जाते हैं लोगों को काफी पसंद आया था। इस गाने में अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी, धर्मेंद्र के साथ होली खेलते नजर आ रहे हैं। गाने की बात करें तो YouTube पर 11 मिलियन से ज्यादा इस पर व्यूज हैं। वहीं आज के जमाने की होली अगर खेलनी है तो बद्री की दुल्हनिया गाने से शुरुआत की जा सकती है। वरुण धवन और आलिया भट्ट की फिल्म बद्री की दुल्हनिया का गाना आज भी खूब सर चढ़कर बोलता है। ये गाना है खेलन क्यों न जाए तू होली और रसिया। इस गाने में फिल्म की लीड एक्टर्स खूब डांस करते हैं। फिल्म साल 2017 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में होली का गाना काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। वहीं बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार और प्रियंका चोपड़ा की फिल्म वक्त का होली सॉन्ग भी खूब फेमस है। होली पर आपको ये गाना सुनने के लिए मिल ही जाएगा। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन भी लीड रोल में हैं। फिल्म का गाना लेट्स प्ले होली काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। साल 2005 में ये फिल्म आई और फिल्म में अक्षय कुमार को जिम्मेदार बनाने के लिए अमिताभ बच्चन कई तरीके के ट्रिक्स का इस्तेमाल करते हैं, ये दिखाया गया है। वहीं बात करें शाहरुख खान, सनी देओल और जूही की फिल्म डर की, जो कि सुपरहिट गई थी, इसमें भी होली का सॉन्ग है जो कि लोगों को काफ़ी पसंद आया था। इस गाने के बोल थे अंग से अंग लगाना। इस गाने पर तीनों एक्टर्स ने बेहद शानदार डांस किया था। ये फिल्म साल 1993 में रिलीज हुई थी। इसके गाने लोग आज भी सुनना पसंद करते हैं। तो देखा आपने इस रिपोर्ट में उन गानों के लिस्ट। वाल आप बताइए कमेंट करके आपको कौन सा गाना बेहद पसंद है। इस रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहे नेक्स्ट नाइन लाइफ।